मित्रों, कुछ होली के छंद प्रस्तुत कर रहा हूँ। इसमें से कुछ छंद मेरे धर्मयुग में 84 में प्रमुखता से छापे थे दादा धर्मवीर भारती ने। देखिए, होली का माहौल है और जैसा कि आदेश हुआ है कि धुआंधार रंगारंग ढोल ढमाके मृदंग और भंग की तरंग हुरदंगन की टोली है और गोबर गणेशन पे गोबर उछाल रहे और लुगवा लुगैयन की धारदार बोली है। नेह सो उठाए आज गले लिपटाए मिले हाली फूली दिखे आज प्रीत भी अबोली है और ली है शायद मौसम ने अरसों ही अंगड़ाई और होली के हुलास में पलाश आंखों खोली है। और इसके बाद एक और छंद देखिए, तुम आए भले फगुना हट के दिन मूरख लागे हैं पंडित ज्ञानी होली जरी सबरी मर्जाद की भंग तरंगन बुद्धि नसानी ओ केसर रंग अबीर कहाँ हुरिहारे उली चाहे कीच को पानी ओ ज्ञान को छोंक लगे न भलो बस आज सुहाए कबीर की बानी ज्ञान को छोंक। और इसके बाद एक ये जो धर्म के मुझ एक नायिका ने भंग पी ली है, उस भंग पी हुई नायिका की मनस्थिति का जिक्र इसमें किया है। देखिए, अपनी सहेली से कहती है होली की दूसरी सुबह और उसकी भंग पी हुई नायिका की मनस्थिति कि धूम मची गली गली गैलन होरी को हल्ला फूटो आज फागुन को नशीलो भे निसारो है। धूम मची गली गली गैलन होरी को हल्ला फूटो आज फागुन को नशीलो भे निसारो है। भले लागे रंगे चंगे घोरिया के अंग तंग और देखो गली गैलन हुरदंगन दवारो है। काले काले लाल पीले पोत के हरीरे रंग अच्छे खासे खेत को बिजुका कर डारो है। काले काले लाल पीले पोत के हरीरे रंग अच्छे खासे खेत को बिजुका कर डारो है। और भंग की तरंगनों में सूझना परत है बिन्ना तेरो घरवारो है के मेरो घरवारो। भंग की तरंगन सूझना परत है बिन्ना तेरो घरवारो है के मेरो घरवारो है। और ब्रिज की होली से एक छंद देखिए आप, महाकवि पद्माकर जी ने कृष्ण की तारीफ में राधिका की तारीफ में एक छंद लिखा था कि लली फिर आइयो खेलन होरी। मैंने उसकी पलट करके कृष्ण की तारीफ में छंद लिखा है, उनसे क्षमा प्रार्थी हूँ उनका, कि कृष्ण के छैल छबीले सखान ने छेक लई मिल राधिका गोरी। कृष्ण के छैल छबीले सकान ने छेक लई मल राधिका गोरी ओ कुंकुम मली कृष्णा मन भाए करी बर जोरी। कुंकुम केसर गालो मली कृष्णा मन भाए करी गर बर जोरी। गाय बजाए बिजू को बनाए उचंग उठाए के नादों में बोरी। ओ कान ठठाए कहे मुस्काए लली फिर आइयो खेलन होरी। कान ठठाए कहे मुस्काए लली फिर आइयो खेलन होरी। और बुंदेलखंड का रहने वाला हूँ, पन्ना से हूँ, तो बुंदेली में एक छोटी सी गज़ल प्रस्तुत करना चाहता हूँ। महिला, जैसा कि आदेश हुआ है, महिला दिवस भी है। देखिए आप बुंदेली में गज़ल कि रोज रोज गरल पी रहे तुम्हारे लाने रोज रोज गरल पी रहे तुम्हारे लाने हम तो हंस हंस के जी रहे तुम्हारे लाने हम तो हंस हंस के जी रहे तुम्हारे लाने। राम दो जीवन को धवल पिछोरा जो राम दो जीवन को धवल पिछोरा अरे धवल पिछोरा रोज फाड़ फाड़ सी रहे तुम्हारे लाने हम तो मर मर के जी रहे तुम्हारे लाने हम तो मर मर के जी ले। और कलेवा, आप जानते हैं कलेवा यानी ब्रेकफास्ट, कि हम तुम तो काल के
कलेवा भर जानो, हम तुम तो काल के कलेवा भर जानो, कल आहे लिबुआ चलो जाने, हम तो मर मर के जी रहे तुम्हारे लाने। और कहते आगे इसका पत्नी के संबंध में कहता है कि वैसे ही जंजालन में हम उर्झे उर्झे, वैसे ही जंजालन में हम उर्झे उर्झे, तुम ऊपर से फिर रही भ्रकुटता, तो मर मर के जी रहे तुम्हारे लाने, रोज रोज गरल पी रहे तुम्हारे लाने, हम तो मर मर के जी रहे। अंत में तुम्हारे लाने बची खुची जिंदगानी शंकर सुधारो, अब बची खुची जिंदगानी शंकर सुधारो, अरे शंकर सुधारो, उते की कागत होने, राम जाने, हम तो मर मर के जी रहे तुम्हारे लाने, रोज रोज गरल पी रहे तुम्हारे लाने, हम तो हंस हंस के जी रहे तुम्हारे लाने, हम तो हंस हंस के जी रहे। जैसा कि आदेश हुआ है इसी में समाहित है सब। देखिए एक हिंदी गीत का है, बात करने का भी कोई कारण लगे, बात करने का भी कोई कारण लगे, हम बुढ़ापे में मिस का मारन लगे, हम बुढ़ापे में मिस का मारन लगे, बात की बात का ना बतन ना बने, बात की बात का ना बतन ना बने, बात ही बात में बात टारन लगे, हम बुढ़ापे में मिस काल मारन लगे, बात करने का भी कोई कारण लगे, हम बुढ़ापे में मिस काल मारन लगे, ओ खाद पानी समय पर दिया पेड़ को, खाद पानी समय पर दिया पेड़ को, इसलिए ही तो फल डार डारन लगे, हम बुढ़ापे में मिस काल मारन लगे, हमने सीखा सदा हार कर जीतना, ने सीखा सदा हार कर जीतना, आखिरी दांव हम कैसे हारन लगे, बुढ़ापे मिसकाल। और ये जो शेर है क्या है, बुंदेलखंड में हर जगह हिंदुस्तान भर में जब नई बहू ब्याह की आती है तो ननद भौजाइयां बहुत परेशान करती हैं, उस बात को मैंने इसमें रेखांकित करने की प्रयास किया है कि सुनने को नव वधू की मधुर बत कही, सुनने को नौ वधू की मधुर बत कही, अरे मधुर बत कही ननद भौजियों के कान, ननद भौजियों के कान, ननद भौजियों के कान, घर किवारन लगे, हम बुढ़ापे में मिसकाल मारन लगे, बुढ़ापे में मिसकाल मारन लगे। और कवि की ख्वाहिश है एक अदद गंध झोंके सी हो जिंदगी, एक अदद गंध झोंके सी हो जिंदगी, आत्मा मन की सच्ची पुजारिन लगे, हम बुढ़ापे में मिसकाल, बात करने का भी कोई कारण लगे, हम बुढ़ापे में मिसकाल मारन लगे, हम बुढ़ापे में मिसकाल। आप देख रहे हैं दखल न्यूज़।